हेलो दोस्तों, फिर से आप सबको स्वागत है मेरे चैनल धनंजय राइडर पे। लेकिन आज बहुत सारा प्रोडक्ट घुसा है गिज़मोर का, लेकिन मैं उसमें से एक प्रोडक्ट आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा और बाकी सब नया प्रोडक्ट है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो चलिए अनबॉक्सिंग देखते हैं। पूरा का पूरा नया है प्रोडक्ट ये गिज़मोर का। ये सब नेक्स्ट वीडियो पे मिलते रहेगा, लेकिन मैं आज इसको अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये है गिज़मोर का मिनी थिएटर फॉर योर मोबाइल, मॉडल है 505। तो इसको मैं अनबॉक्सिंग करूँगा अभी। तो ये है गिज़मोर का 505 मॉडल का। ये उसका जो स्पीकर का आउटपुट है वो 5 वाट का आउटपुट मिलेगा। उसका जो चार्जिंग केबल है, चार्जिंग केबल में मिलेगा आपको माइक्रो USB मिलेगा। उसका जो इसका बैटरी बैकअप है, जो मतलब प्ले टाइम है, वो आपको 3 घंटा मिल जाएगा और चार्जिंग टाइम मिलेगा आपको 2 घंटे का। और जो इसका बैटरी MH है वो हो गया 800 mAh का बैटरी। और इसका ब्लूटूथ है B5 वर्जन का। तो चलिए मैं इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ। तो ये आ गया स्पीकर। उसके बाद ये आ गया मैनुअल गाइड। मैनुअल गाइड का ज़रूरत नहीं है, मैं इसको अंदर में डाल देता हूँ। तो ये हो गया चार्जिंग केबल प्लस ऑक्स। और ये रहा स्पीकर। इसका जो फ्रंट जो लुक है काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया है। जो पहले का जो रेडियो मिलता था, रेडियो के जैसे ही डिज़ाइन दिया है। और जो इसका साइड में दिया है, ये राइट साइड में दिया है आपका जो पेन ड्राइव का सिस्टम है, पेन ड्राइव दिया है, मेमोरी कार्ड का ऑप्शन दिया है। उसके बाद ये चार्जिंग पोर्ट है और ये आपका ऑफ ऑन का सिस्टम भी है। और इसका जो बैक साइड का डिज़ाइन है ऐसा वाला है, ठीक है। इसको कुछ शाइनिंग दिखाई देगा। और जो सामने में दिया है ये प्लस का वॉल्यूम है, ये माइनस का वॉल्यूम, ये मोड है और ये प्ले और पॉज का बटन, ये ऐसा दिया हुआ है। तो चलिए मैं इसको अभी प्ले करके देखता हूँ इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो अभी इसके लिए चाहिए मुझे पेन ड्राइव। तो पेन ड्राइव मेरे पास है, तो मैं इसको अभी पहले ऑन कर देता हूँ। वॉल्यूम तो काफ़ी अच्छा है। तो मैं इसको पेन ड्राइव डाल के इसको प्ले करके देखता हूँ। USB drive mode. तो गाइस साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। 5 वाट का आपको आउटपुट मिलेगा स्पीकर का, तो बेस भी बढ़िया है। तो इसमें और एक सिस्टम है जो हो क्या, ये मोबाइल स्टैंड। आप यहाँ पे इसको मोबाइल रख के आप अपना जो म्यूजिक है उसको आप प्ले कर सकते हैं। तो गाइस ये प्रोडक्ट आपको चाहिए तो मैं इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बार में दे दूँगा, आप वहाँ से क्लिक करके आप ले सकते हैं। तो इसका MRP है 1399, यानी कि 1400 रुपये है, लेकिन आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। वो आएगा कीमत 1100 लगभग आ जाएगा। अगर आप मेरा स्टोर से लेना चाहते हैं तो आप मेरा स्टोर से भी ले सकते हैं, ऑफलाइन आके। वो है डॉलर कम्युनिकेशन, वहाँ से भी आप ले सकते हैं। और प्रोडक्ट अगर अच्छा लगा तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। तो साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। उसका वारंटी आपको मिल जाएगा 1 साल का मिल जाएगा, पूरा रिप्लेसमेंट का वारंटी मिलता है। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।